साबरकांठा जिले के ईडर तहसील के दरबली गांव में मूसलाधार बारिश के कारण कई क्षेत्रों में जल भराव की स्थिति पैदा हो गई है। भारी बारिश से निचले इलाकों में पानी भर जाने के कारण स्थानीय लोगों को आवागमन में काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बारिश के चलते गांव की कई सड़कों पर पानी भर गया, जिससे वाहन चालकों और राहगीरों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। स्थानीय प्रशासन स्थिति पर लगातार नजर बनाए हुए है और आवश्यकता अनुसार जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। प्रशासन ने लोगों से अनावश्यक रूप से घर से बाहर न निकलने तथा जल भराव वाले क्षेत्रों में जाने से बचने की अपील की है। अधिकारियों का कहना है कि यदि बारिश का सिलसिला जारी रहा तो स्थिति और गंभीर हो सकती है।